आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चों के लिए अरडूसी और तुलसी का काढ़ा, जो कि विंटर में उनके लिए बेस्ट है सर्दी खांसी के लिए। इसके लिए मैंने अरडूसी के पत्ते, अजवाइन और तुलसी के पत्ते लिए हुए हैं। आप अगर चाहें तो अरडूसी के पत्तों के साथ साथ जिंजर भी ले सकते हैं, पर यहाँ पर मैंने जिंजर नहीं लिया है क्योंकि ये अरडूसी का टेस्ट थोड़ा सा बीटर रहता है। इसके लिए मैंने अजवाइन, तुलसी के पत्ते और अरडूसी के पत्तों को काटकर कूट लेना है। आप अगर चाहें तो अरडूसी के पत्तों को काटकर डायरेक्ट भी उबाल सकते हैं, पर मैं यहाँ कूट कर ले रही हूँ क्योंकि इसकी वजह से हम उसके अंदर का जो रस है वो ज़्यादातर एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। इसे प्रॉपरली कूट लेना है। आप चाहे तो इसमें अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इसमें मरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और जिंजर भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये पूरी तरह कूट चुका है। अब इसके अंदर हम ऑलमोस्ट 1 कप पानी डाल देंगे। मैंने इसमें 1 छोटा ग्लास पानी डाला हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट 1 कप के बराबर है। अब इसे उबाल लेंगे हम, और इसे तब तक उबालेंगे जब तक ये रिड्यूस होकर 20 ml तक ना हो जाए। 20 ml, 25 ml, जितना भी आप अपने बच्चों को पिलाना चाहें। ये अभी पूरी तरह रिड्यूस हो गया है। अब हम गैस बंद कर इसे ठंडा कर देंगे। थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद इसे छन्नी की मदद से छान लेंगे। छानते वक्त हम पत्तों को पूरा दबाकर छानेंगे ताकि पत्तों के अंदर का जो रस है वो भी एक्सट्रैक्ट कर पाए। ये थोड़ा सा तीखा और कड़वा रहता है, तो अगर आप चाहें तो बच्चों को ये पिलाने के बाद थोड़ा सा स्वीट कुछ दे सकते हैं। मैं यहाँ गुड़ दे रही हूँ उनको। मैं एक सिरप मेजरिंग कप की वजह से बच्चों को ये पिलाती हूँ ताकि पिलाने में आसानी रहे, और उसके बाद ये गुड़ देकर उन्हें ये पिलाती हूँ।